ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ 12ਵੀਂ ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਇ ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰਤੀ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਹੋਈ ਸਹਾਇ ਅਰਜਨ ਹਰਿ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈ ਹੈ ਜਿਸ ਡਿੱਠੇ ਸਭ ਹੁਜਾਇ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੀਆ ਘਰ ਨੋ ਨਿਧਿ ਆਵੈ ਧਾਇ ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਇ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਾਲਕ ਸਿੰਘ ਸਿਮਰੀਆ ਧਰਮ ਦਾ ਮਾਰਗ ਧੀਆ ਬਿਤਾਏ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਸੱਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਮ ਤੋਂ ਲਿਆ ਛਡਾਏ ਜੋਤ ਕਾ ਜਾਮਾ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਸਿਮਰੀਆ ਟੁੱਟੀ ਲਈ ਮਿਲਾਏ ਅਟਲ ਪ੍ਰਤਾਪੀ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਸਿਮਰੀਆ ਸੁੱਚ ਸੋਧ ਨਾਮ ਬਾਣੀ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਹ ਦਿੱਤਾ ਚਲਾਏ ਸਰਬ ਕਲਾ ਸਮਰੱਥ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿਮਰੀਆ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਪੈਰੇ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਉਦੈ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਵੋ ਸਹਾਇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੇ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ 40 ਮੁਕਤੇ 80 ਸ਼ਹੀਦ ਬੇਅੰਤ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਚੇਤਾਵੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੀ ਸਦਾ ਭੁੱਲਣਹਾਰ ਜੀਵ ਹਾਂ ਆਪ ਸਦਾ ਬਖਸ਼ਿੰਦ ਪਿਤਾ ਹੋ ਦਰੋਂ ਘਰੋਂ ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਬਖਸ਼ ਬੇਮੁੱਖ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਮਰੀਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਧਰੋਂ ਵਰਤਾਓ ਕੁੱਲ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੇ ਕੋਈ ਦੁਖੀਆ ਰਹੀ ਹੀ ਨਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਗਊ ਅਤੇ ਗਰੀਬ ਦੇ ਕਸ਼ਟ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰੋ ਮਹਾਮਲੇਸ਼ ਦਾ ਨਾਸ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਸੰਤ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰੋ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਬਣਿਆ ਰਹੇ ਦੀਨਾ ਬੰਧੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਸੱਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਦੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਇਕੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਮਨ ਦੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਬਖਸ਼ੋ ਨਾਮ ਦਾ ਰਸ ਬਖਸ਼ੋ ਨਾ ਵਿਸਰੋ ਨਾ ਵਿਸਾਰੋ ਰੱਖ ਲਓ ਬਖਸ਼ ਲਓ ਦਿਓ ਦੀਦਾਰ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ
सर्व कला समरथ डोलन ते रखो प्रभु नानक दे कर हाथ Yeah.
सुहागनी जिन सहनार प्यार ते पुत्र दरबार दियां हाजरियां भरदी होई गुरु प्यारी गुरु सवारी उपस्थित सात संगत आपो अपनी रसना दी पवित्रता वास्ते मन बिरतियां दी एकाग्रता वास्ते ते जिस प्यारी रूह दी याद विच इत्थे जुड़ बैठे हां उन्हां दी आत्मिक शांति वास्ते एक बार सब माई भाई गज के आखिए धन श्री सतगुरु जगजीत सिंह सच्चे पातशाह जिन्हां दे चरणां दे नाल जुड़ के इस संसार समुंदर नूं तरण दा जतन कीता जा रहा है नाम नाल जुड़ के जिन्हां बाणी नाल जुड़ के साडा जीवन सफला बनाया है थोड़ी देर दे विच जिन्हां दे असी पावन ते पवित्र दर्शन करने ने उन्हां नूं याद करिए एक बार फिर आखिए धन श्री सतगुरु दे सिंह सच्चे पातशाह। अज दी जो एकत्रता है ये एक विशेष एकत्रता है एक साधारण एकत्रता नहीं है विशेष एकत्रता इस करके है आप सब नूं पता है साडे विच्चों बहुत ही प्यारे सतगुरु जी दे चरणां दे सेवक एक अनन सेवक जिन्हां दा नाम बीबी परमजीत कौर जी सी उह सानूं सदीवी विछोड़ा दे के गुरु चरणां विच जा विराजे ने अज उन्हां दे परिवार दे वल्लों जो सिक्खी दा सिद्धांत है कि जदों कोई भी जीव जां प्राणी सानू सदीव विछोड़ा दे के जांदा है उहदे जान पिछों धर्म दीआं किहड़ीआं क्रियावां करनीआं चाहीदीआं ने उह परिवार दे वल्लों जतन कीता जा रिहा है सिक्खी सिद्धांतां अनुसार जिस तरह आप सब नू पता है जदों किसे दा इस तरह भोग समागम हुंदा है ते अखीर दे विच सद जरूर पढ़िया जांदा है जेड़ा के बाबा सुंदर जी दी जुबानी लिखिया गया उन्हां बचना नूं लिखिया गया जदों गुरु अमरदास सच्चे पातशाह इस संसार दे विच्चों कूच कर रहे सन चलाना कर रहे सन भाव विछोड़ा दे रहे सन सतगुरु जी ने अपने परिवार नूं सद्या बुलाया ते आखन लगे कि मैं हुण चलिया जाना है संसार दे विच्चों मेरे जान मगरों मेरिया कुछ इच्छावां ने मेरे जान मगरों मेरिया कुछ इच्छा ने जेड़ियां कि उसे ढंग नाल पूरियां कीतियां जान सच्चे पातशाह आप जी दी की इच्छा है गुरु अमरदास सच्चे पातशाह जी ने जदों ओ जेड़ी ओ इच्छा प्रगट कीती उसनू बाबा सुंदर जी ने लिखिया है लिखते ने कहिंदे सतगुर भाणा अपना बह परिवार सदाया बचन की कीता आखन लगे मत मैं कोई रोव सी सो मैं मूल ना पाया मत मैं
ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਰੋਵ ਸੀ ਸੋ ਮੈਂ ਮੂਲ ਨਾ ਪਾਇਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚਲਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਬਚਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਾਣ ਮਗਰੋਂ ਮੋਹ ਉਪਜਦਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਜੁੜਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਣੀ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਅਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਜਾਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਜੇ ਇਹ ਕਹੀਏ ਕੋਈ ਉਹ ਬਹੁਤੇ ਵੱਡੇ ਉਮਰ ਦਰਾਜ ਨਹੀਂ ਸਨ, 60 ਸਾਲ ਦੀ 61 ਸਾਲ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਯਤਨ ਬੜਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਲਿਆ ਜਾਏ, ਪਰ ਮੌਤ ਉੱਤੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਯਤਨ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕੁਝ ਉਲੀਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਤਾ ਕਰੈ ਪੱਛਮ ਕਹਿ ਤਾਈ, ਪੂਰਬ ਹੀ ਲੈ ਜਾਤ, ਖਿਨ ਮਹਿ ਥਾਪ ਉਥਾਪਨ ਹਾਰਾ, ਆਪਣ ਹਾਥ ਮਤਾਤ, ਸਿਆਣਪ ਕਾਹੂ ਕਾਮ ਨਾ ਆਤ, ਜੋ ਅਨਰੂਪਿਓ ਠਾਕੁਰ ਮੇਰਾ, ਹੋਏ ਰਹੀ ਉਹ ਬਾਤ। ਜੋ ਉਹਨੇ ਉਲੀਕ ਦਿੱਤਾ, ਜੋ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਲੇਖ ਨਾ ਮਿਟਈ ਹੇ ਸਖੀ, ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਕਰਤਾਰ, ਜੋ ਉਹਨੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮਿਟਦਾ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਛੇਤੀ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਚਲਿਆ ਜਾਣਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਸਭ ਨੇ ਹੈ, ਮੋਹ ਦੀਆਂ ਤੰਦਾਂ ਜੁੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਮੋਹ ਦੀਆਂ ਤੰਦਾਂ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਮੋਹ ਦੀਆਂ ਤੰਦਾਂ ਫਿਰ ਆਂਸੂ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤੇ ਜੀਵ ਰੋਂਦੇ ਨੇ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਵਾਂ, ਪਹਿਲਾ ਵਚਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਾਣ ਪਿੱਛੋਂ ਕੋਈ ਰੋਇਓ ਨਾ। ਮਤ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਰੋਵ ਸੀ ਸੋ ਮੈਂ ਮੂਲ ਨਾ ਪਾਇਆ, ਜੇ ਕੋਈ ਰੋਵੇਗਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ। ਫਿਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਣ ਮਗਰੋਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਿਰ ਲਿਖਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਬੋਲਿਆ, ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਿਓ ਨਿਰਵਾਣ ਜੀਵ। ਫਿਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਬਚਨ ਕੀਤਾ, ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੇਰੇ ਜਾਣ ਮਗਰੋਂ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕਰਿਆ ਜੇ ਕਥਾ ਕੀਰਤਨ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਾਗਮ ਰੱਖਿਆ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਕੱਤਰਿਤ ਕਰਕੇ ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਗੁਣਗਾਇਨ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਬੋਲਿਆ, ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਿਓ ਨਿਰਵਾਣ ਜੀਓ, ਕੇਸੋ ਗੋਪਾਲ ਪੰਡਤ ਸੱਦਿਓ, ਹਰ ਹਰ ਕਥਾ ਪੜ੍ਹੈ ਪੁਰਾਣ ਜੀਓ। ਜਾਣਾ ਸਭ ਨੇ ਹੈ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਦਾ ਜੋ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ ਉਹ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜੀਵ ਚਲਾ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਜਾਣ ਮਗਰੋਂ ਕਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਧਰਮ ਦੀਆਂ ਕਿਰਿਆਵਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੋ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਲਿਆ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਭਨਾ ਸਹੁਰੈ ਵੰਜਣਾ, ਸਭ ਮੁਕਲਾਵਨ ਹਾਰ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਜੀਵ ਆਏ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇਸਤਰੀ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਲਿਖੀ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਾਮਣ, ਮੈਂ ਇਸਤਰੀ ਹਾਂ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੰਤ ਕੌਣ ਹੈ, ਪਤੀ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਕੰਤ ਕਰਤਾਰ। ਮੈਂ ਕਾਮਣ, ਮੇਰਾ ਕੰਤ ਕਰਤਾਰ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਅਨੇਕਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਕ ਸਾਨੂੰ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੇ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸਤਰੀ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਬਾਣੀ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਹੁਰੇ ਜਾਣਾ। ਸਹੁਰੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਕੀ ਭਾਵ ਹੈ? ਭਾਵ ਜਦੋਂ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਅਗਲੇ ਪ੍ਰਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਹੁਰਾ ਘਰ ਦੱਸਿਆ। ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਸਹੁਰਾ ਘਰ ਹੈ ਤੇ ਪੇਕਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਹੋਇਆ? ਪੇਕਾ ਘਰ ਹੈ ਆ ਸੰਸਾਰ। ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਜੀਵ ਰੂਪ ਇਸਤਰੀ ਦਾ ਪੇਕਾ ਘਰ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪੇਕੇ ਘਰ ਆਏ ਆ, ਪੇਕੇ ਘਰੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇਸਤਰੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਿਆਹ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੇ ਪੇਕੀ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਸਹੁਰੀ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਭਨਾ ਸਹੁਰਾ ਵੰਜਣਾ, ਸਭ ਮੁਕਲਾਵਨ ਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਧਨ ਸੁਹਾਗਣੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਸੁਹਾਗਣੀ ਦਾ ਆਪਣੇ ਪੇਕੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਧੰਤਾ ਦੇ ਯੋਗ ਬਣਦਾ, ਜੇ ਉਹਦਾ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਨੂੰ ਰਜਾ ਲਵੇ, ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਵੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਭਨਾ ਸਹੁਰਾ ਵੰਜਣਾ, ਸਭ ਮੁਕਲਾਵਣ ਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਧਨ ਸੁਹਾਗਣੀ ਜਿਨ ਸਹ ਨਾਲ ਪਿਆਰ। ਜਿਹਦਾ ਆਪਣੇ ਸਹੁ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਸੰਗਤ ਜੀ ਆਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪਏ ਹਾਂ, ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚੋਂ ਵੇਖਿਆ ਜਾਣਾ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗਿਆ
कि वह सुहागन बन के गया जां वह दुहागन बन के गया। इत्थे कोई भी मनुख आ रहा है आउंदा पातशाह कहिंदे सारे इको तरीके दे नाल है। जदों कोई संसार विच आउंदा है कोई जमदिया ही गुरमुख नहीं होया करदा ते कोई जन्मदिया ही मनमुख भी नहीं है, कोई जन्मदिया ही आस्तक नहीं हुंदा, कोई जन्मदिया ही नास्तक भी नहीं हुंदा, कोई जन्मदिया ही संत नहीं, कोई जन्मदिया ही चोर नहीं, कोई जन्मदिया ही सुहागन नहीं बन जांदा, कोई जन्मदिया ही दुहागन नहीं बन जांदा। जदों कोई संसार विच आउंदा है एक बच्चे दे रूप विच आउंदा ते बच्चे दे विच कोई छल नहीं, बच्चे दे विच कोई कपट नहीं हुंदा, बच्चे दे विच कोई वल नहीं हुंदा। इस करके कह दिता जांदा ए ते निरकपट है, ए निरछल है, ते इत्थों तक कह दिता जांदा कि ए ते परमात्मा दा रूप है। इस करके वेखो बच्चे नूं की आखांगे कि ये गुरमुख है जां मनमुख है, कुछ भी नहीं कहा जांदा। जिवें जिवें जीवन अगे चलदा है ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਬੱਚੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਰਤਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਲਿਆ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਪੈ ਗਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਹੈ। ਜਿਹਨੇ ਮਨ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਲਿਆ ਹੁਣ ਮਨ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੀਵੇਂ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਜਾਣਾ। ਮਨ ਨੂੰ ਨਿਊਟਰਲ ਛੱਡ ਦਿਓ ਕਦੇ ਵੀ ਉਚਾਣ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੀਵੇਂ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਜਾਵੇਗਾ। ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮਨ ਲੋਭੀ, ਮਨ ਲਾਲਚੀ, ਮਨ ਕਪਟੀ, ਮਨ ਚੋਰ, ਮਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਲੱਗੀਏ। ਇਹ ਪਲਕ ਪਲਕ ਮਨ ਹੋਰ, ਮਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੱਗਣਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੂ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਸਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਉਪਾਧੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਮਨਮੁਖ ਦੀ ਉਪਾਧੀ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਦਾਚਾਰੀ ਜੀਵਨ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੁਰਾਚਾਰੀ ਜੀਵਨ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਸੁਹਾਗਣਾ ਵਾਲਾ ਜੀਵਨ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਤੇ ਜੁੜਿਆ ਪਰ ਇੱਧਰ ਵੀ ਝਾਕ ਰੱਖੀ ਉੱਧਰ ਵੀ ਝਾਕ ਰੱਖੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਦੁਹਾਗਣਾ ਵਾਲਾ ਜੀਵਨ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਉਹ ਨਾ ਆਪਣੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਪੇਕੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਣ ਪਾ ਸਕਦਾ। ਜਿਹੜੀ ਸੁਹਾਗਣ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੇਕੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਾਣ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਾਣ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਪੇਕਾ ਘਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇਹ ਪੇਕਾ ਘਰ ਸਾਡਾ ਸੰਸਾਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਿਚਰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਤੇ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹਿਰ ਕੁਆਰ ਕੰਨਿਆ ਲਾਡਲੀ ਕੈ ਮਾਨੀਅਤ, ਵਿਆਹੇ ਸਸੁਰਾਰ ਜਾਏ ਗੁਨਨ ਕੈ ਮਾਨੀਐ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੀ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਪੇਕੇ ਉਹਨੂੰ ਬੜੇ ਚਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਲਾਡਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਲਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਅਗਲੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹੈ, ਉੱਠ ਕੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰੇ ਨਾ ਕਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕੋਈ ਗੁਣ ਸਿੱਖੇ ਨਾ ਸਿੱਖੇ, ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਚਾ ਮਲਹਾਰ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪੇਕੇ ਘਰ ਤੇ ਵੇਖੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹ ਵਿਆਹ ਕੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਜਾਏਗੀ ਨਾ, ਅਗਲੇ ਘਰ ਜਾਏਗੀ, ਭਾਵ ਜਿੱਥੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਤੇ ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੁਣਵਾਨ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲੇਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਸਿਰ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹੁਰਿਆਂ ਦਾ ਵੀ, ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲੇਗਾ ਹੀ ਮਿਲੇਗਾ। ਤੋ ਭਾਈ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਇਹ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਸੁਹਾਗਣ ਦੀ, ਕਿਸੇ ਇਸਤਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੀ, ਜਿਹਨੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਲੀ, ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ, ਜਪ ਤਪ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦਾ ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਤਿਕਾਰ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹਦਾ ਪਰਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਤਿਕਾਰ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਦਾਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਉਹਦਾ ਜੀਵਨ ਧੰਤਾ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਲਾਹਾ ਖੱਟ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਭ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆਇਆ ਘਰ ਜਾਸਨ ਵਾਟ ਵਟਾਇਆ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਆਏ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਏਕ ਜੈਸੇ ਸਨ, ਕੋਈ ਮਨਮੁਖ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗੁਰਮੁਖ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਸੰਸਾਰ ਚੋਂ ਜਾਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋਇਆ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਗੁਰਮੁਖ ਬਣ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਨਮੁਖ ਬਣ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆਇਆ ਘਰ ਜਾਸਨ ਵਾਟ ਵਟਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਲਾਹਾ ਲੈ ਗਏ,
जेडे गुरमुख ने ओ संसार दे विचो लाहा प्राप्त करके जांदे ने ते जेडे मनमुख ने कहंदे ओ संसार दे विचो मूल भी गवा के चले जाया करदे आ जेडियां सुहागनियां ने ओ तंता दे योग होके जांदियां ने जेडियां दुहागनियां ने ओ कहंदे भी उन्हां नूं फटकारां पैंदियां उन्हां नूं धिकारां पैंदियां उन्हां नूं सत्कार कोई नहीं दिंदा हर पासे तिरस्कार हुंदा है सो अज जिस जीव आत्मा की याद विच असी जुड़ बैठे हाँ संगत जी एक सुहागना वाला जीवन बतीत किया जिन्हां ने अपने पति परमेश्वर का कदे मूँह नहीं फिटकारिया उन्हां दे नाल जिन्हां ने सांझ पाई वह दसते ने कि उन्हां दा किस ढंग दे नाल लहजा सी बोलन दा किन्ना मिठा बोलदे सन उन्हां अपने शब्दों के नाल आके संसार दे विच एक प्यार की गंध पाई एक प्यार की सांझ पाई और वह सुहागना की तरह संसार दे विच गए तो भाई गुरदास जी कहते पातशाह दा वचन है गुरु अमरदास सच्चे पातशाह दा कहते हे जीव रूप स्त्री जे तू संसार दे विच मान पाउणा चाहुंदी है अपने आप नू सुहागना खवाउणा चाहुंदी है तू लाल रंग दा बाणा ते पाया तू लाल रंग दे कपड़े ते पाए है पर उतनी देर सुहागन नहीं कहा सकती गुरु अमरदास सच्चे पातशाह लिखते कहते सुहब ता सुहागनी हे सूहे चीरे वालिए स्त्रीए तू सुहागनी उदो अपने आप नू अखवाएगी जा मन लै सच नाओ जे तू उस सच्चे प्रीतम दे नाम नू अपने हिरदे विच मन लवे जे ओदे नाम नू तू मन लवे फिर की होएगा कहते फिर तेनू सतगुरु अपना मनाउणा पएगा सतगुर अपना मनाए लै रूप चढ़ी ता अगला दूजा ना ही थाओ फिर जे तू सतगुर नू मना लिया ता तेरे उते एदां दा रूप चढ़ जाएगा एदां दी लाली आ जाएगी कि तू सोहनी लगेगी इत्थे सोहनी लगन तो भाव पता की है जी सुंदरता केड़ी सुंदरता नू बयान कीता गया है इत्थे शरीरक सुंदरता नू बयान नहीं कीता गया इत्थे अंदर दी सुंदरता नू बयान कीता गया जेड़ी के नाम नाल जुड़ के बाणी नाल जुड़ के साध संगत नाल जुड़ के जेड़े गुण प्राप्त हुंदे है कहंदे जे किते इन्हां गुणां नू तू विहाज लवे ते फिर सतगुरु नू मना लवे ते सतगुरु संसार विच इक एदां दा ललारी है जेड़ा तेरे उत्ते एदां दा रंग चाड़ दऊ कि होर दुनिया दा रंग तेरे उत्ते कोई एदां दा मनुख चाड़ नहीं सकेगा ओ रंग एदां दा कि दुनिया दे रंग जेड़े आ ओ लथ जाण वाले दुनिया दे रंग जेड़े आ फिक्के पै जाण वाले दुनिया दे रंग जेड़े आ खिण भंगुर पर जेड़ा सतगुरु ललारी आ ना कहिंदे सतगुरु एदां दा ललारी है जेड़ा एदां दा पक्का रंग चाड़दा है कि जीवन ते समाप्त हो जांदा है पर संगत जी रंग नहीं उतरिया करदा कहिंदे सतगुर अपना मनाए लै अपने सतगुरु नू जदों तू मना लिया ते रूप चढ़ी ता अगला अगला तो भाव है बहुत सारा तेरे उत्ते इतना रूप आएगा तेरे उत्ते इतना शिंगार आवेगा कहिंदे कि दूजा ना ही थाओ इस तो बिना कोई होर दुनिया दा ललारी एदां दा रंग नहीं चाड़ सकता फिर कहिंदे ऐसा सिगार बनाए तू कैसा सिगार बनाए तू पातशाह अगे फरमा सवाल कर हुंदा है कि कैसा सिगार बनाए तू पातशाह सिगार बारे लिखते ने कहिंदे यानड़िए मानड़ा काए करे हे यानड़िए बचिए भोलिए तू एवें ही माण करदी फिरदियां माण ना कर हंकार नू छड़ दे तू की कर कहिंदे तू निम्रता धारण कर लै निम्रता एक शिंगार है पातशाह कहिंदे ऐसा सिगार बनाए तू यानड़िए मानड़ा काए करे अपनड़ै घर हर रंगो की ना माने सौ नेड़े जेड़ा परमात्मा वो दूर नहीं वो तेरे नेड़े ही है सौ नेड़े धन कमलिए बाहर क्या टूडे पैकिया दे सलाइया नैनी भाव का कर सिगारो ता सुहागन जानिया लागी जा सो तरे प्यारो ते वो कहंदे भी सौ नेड़े धन कमलिए तन कमलिए बाहर क्या टूटे सोने का तन कमलिए ओ तन कमलिए बाहर क्या
सलाइया नैनी भाव का कर सिगारो ता सुहागन जानिए लागी जासो तरे प्यारो ऐसा सिगार कर कहते जे तू सिगार करना ते एदा दा शिगार कर ले वेखो सुहागना वाला जेड़ा शिंगार है वो हर कोई बनाई फिरदा सुहागना वाले शिंगार तो पावे है जे मैं गुरसिख दी मिसाल देवा भेख असी भी बनाई फिरदे हैं धर्मिया वाला पर साडे कर्म केड़े है दुहागना वाले भेख सुहागना वाला बनाई फिरदे हैं पर जेड़े कर्म है वह दुहागना वाले साडे अंदर टका नहीं है साडे अंदर चैन नहीं है साडा मन भटकदा फिरदा है पातशाह कहिंदे सुहागन तू तां अखवाएगी जे तू अपना सतगुरु नू मना लवे जे सतगुरु मन गया ते फिर की होएगा कहिंदे रूप चढ़ी ता अगला तेनू ऐसा रूप चढ़ चाड़ देवेगा दूजा ना ही थाओ संसार दे विच आके रंग बड़े ने मैं एक बेनती करा गुरु चरणा दे विच जदो कोई गुरु दा सिख आउंदा है सतगुरु फिर एदां दा रंग चाड़िया करदा एक बार आखिए धन सतगुरु राम सिंह सच्चे पातशाह सतगुरु राम सिंह सच्चे पातशाह जी दा समा सी सतगुरु जी ने पनवा दा दौरा कीता है पनवा नगर नू भाग लाया इत्थे कुछ कु विथ ते सी मिर्जे वाली नगर सतगुरु जी इत्थे जदों दीवान सजाया सिख संगतां आईयां आके दर्शन दीदारे कर दियां जिथे होर सिख संगतां आईयां उत्थे दूरों नेड़ियों गैर सिख संगतां भी आउंदियां ते उन्हां दे विच इक सिख हुंदा जिहदा नां है जवाहर सिंह मिर्जे वाली दे रहण वाले उन्होंने सतगुरु जी के चरणों के आए जो उन्होंने भावना सी सतगुरु जी ने उस भावना पूर्ण किया ते उन्हें बेनती की सच्चे पातशाह कृपा करो हुण मैनू अपना बनाओ सतगुरु जी ने नाम की दात दिती नाम की रंगण दे विच ऐसा रंग चाढ़िया कि जदों घर दे विच गए घर विच जांदे ने ते घर हुण जिहड़ा सरवरियां नूं मन्नण वाला सी मां ने आख्या पुत यह की किदां दा तू रंग लैके आया चिट्टे कपड़े पा के आया मां यह रंग ऐसा है जिन्हों एक बार चढ़ जाए फिर उतरिया नहीं करता मां ने आख्या पुत तू ये दस्तार किदां दी तेरी गल दे विच माला किदां दी ते जवाहर सिंह जी ने आख्या सी हुण मैं अज तो एहो ही रंग पहनिया करना है ते कहिंदे मां घर दे विचों चली गई जदों जवाहर सिंह जी घर विच कल्ले रह गए जो सतगुरु ने रंग चाढ़िया सी कहिंदे ओदी रंगण ऐसी चढ़ी सवेरे शाम दिने राती ऐसी नाम दी विच रंगण दे विच जीवन जदों रंगिया गया संत जी कई कई साल सुते नहीं सन संत जवाहर सिंह जी मिर्जे वाली कई साल इतिहास कहिंदा है 12 साल उन्होंने मंजे दे नाल पिंडा नहीं सी लाया ते होया कि कहिंदे भी ऐसा रंग चढ़िया कि अखीरला जीवन उन्होंने वचन कर दिता सी अपने परिवार नूं सद्या परिवार नूं सद के आखन लगे भी मेरा सतगुरां दे नाल इक वचन है आखे की वचन है आखे जिस दिन मैं सतगुरां दे कोल गया सी नाम दी रंगण लैके आया नाम दी दात लैके आया सतगुरां नूं पुछिया सी किन्नी देर जपना है सतगुरु जी आख्या सी श्वास श्वास जपना है कित्थों तक जपना है आख्या जिन्नी देर तेरा जीवन सिड़ी तक ना पहुँच जावे उदों तक जपना है ते मैं सतगुरां दे नाल अपना वचन पूरा करना है मैं शरीर नूं छड्ड जाना है ते पर ए ना जाणियो कि मैं जदों शरीर छड जावां मेरी उंगल भी हिलदी रहेगी मेरी रसना भी हिलदी रहेगी पर तुसी ये ना जाने हो कि बाबा अजे जिंदा है ते कहंदे भी तुसी मैनू छड आयो सिमिया विच लै जायो मड़ियां विच मैं संतर भेटा कर आयो मेरी रसना ते मेरी उंगली उसे तरह चलदी रहेगी ते इतिहास दसदा है कि जिस दिन उन्हां दा अंतिम समा आया उसे तरह उन्हां दी रसना संत मगर सिंह जी उस्मानपुर दे रहण वाले सी ਉਹ ਦੱਸਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਖੀਰਲਾ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਸੰਤ ਜਵਾਹਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਿਰਜੇ ਵਾਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਂਗਲ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਸਨਾ ਵੀ ਹਿਲਦੀ ਪਈ ਸੀ ਇਹ ਬਚਨ ਮੇਰੇ ਵਿਦਿਆ ਗੁਰੂ ਜਥੇਦਾਰ ਸੇਵਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸੰਗਤ ਜੀ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਐਸੀ ਨਾਮ ਦੀ ਰੰਗਣ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੰਗ ਦਿੱਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲਵੇਂ ਗੁਰੂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਚਾੜੇਗਾ ਰੰਗ ਚੜ੍ਹੀ ਤਾਂ ਅਗਲਾ ਉਹ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੰਗ ਚੜ੍ਹ ਜੂ ਕਦੇ ਲੱਥਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਜਪਦਿਆਂ ਬਸ ਜਦੋਂ ਨਾਮ
नाम दे नाल उन्हां नूं जोड़ दिता, नाम जपदिया जीवन बतीत होया। तो वह कहिंदे वी इह सतगुरु इदां दा ललारी है, उन्हां जदों घर विच आउणा प्रेम दे वहर विच आ जाणा, प्रेम दे वहर विच आ के उन्हां दी भैण सी श्री वाले व्याही होई, उहदा नाम सी प्रेमी। उन्हूं जदों किते रंगन विच रंगिया होया नूं जदों याद आउणा ही सतगुरु राम सिंह सच्चे पातशाह जी दी मन दे विच वैराग उपजना, अखां दे विचों अथरू आ जाने, ते अपनी सच्ची बांह नूं बांह फड़ के आखिया करदे सी, प्रेमीए तेनूं पता है मैनूं गुरु राम सिंह ने आ बांह तों फड़ के आखिया सी, जवाहर सिंह नाम ले ले, ते मेरी जिहड़ी ये बांह है ना ये सोने बन्नी होई पई है, सोने बन्नी। ते वह आखिया करदे सी भई ऐसा गुरु जिन्हूं मिले, अल्फू अल्लाह चंबे दी फूटी मुर्शद मन विच लाई नबी, इस बात दा पानी मिलिया हर रंगे हर जाई जीवे काम मुर्शद बाहू जय बूटी लगाई जीवे काम मुर्शद जय बूटी लगाई जीवे काम मुर्शद जय बूटी लगाई जीवे काम मुर्शद जीवन ऐसी रंगन विच रंग देगा कि दूजा ना ही थाओ, ओ ऐसा सिगार बनाए तू मैला कदे ना हो बई एनस लागे पाओ। कहिंदे एदां दा सिगार तू बना लै जेड़ा कदे मैला ना होवे। शिगार असी भी बनाउने आ संगत जी, ओ शिगार एदां दे ने थोड़ी देर बाद मैले हो जाण वाले, थोड़ी देर बाद आउट ऑफ डेटेड हो जाण वाले। कोई बीबियां गजरे बना लैन, कोई बीबियां सूटां दा शिंगार कर लैन, संत जी 2 साल वो चल दे, उस तो बाद ओ आउट ऑफ डेटेड हो जाता है। महाराज कहिंदे जे तू शिंगार बनाउणा चाहुंदा है ना, पर शिंगार एदां दा बना लै जेड़ा मैला कदे ना हो बई, जेड़ा कदे मैला ना होवे। ते ओ शिगार केड़ा है, उस शिगार दे बारे बाबा शेख फरीद दसदे आ, कहिंदे भी इस ढंग दे नाल कंत मन जांदा है, पति परमेश्वर रीझ जांदा है। बाबे शेख फरीद नू पुछिया, उन्हां आखिया जे 3 शिंगार जिंदगी दे विच कर ले जान, ये 3 शिंगार जिंदगी नू मैलिया नहीं होण दिंदे। पुछिया जी केड़े, बाबा शेख फरीद जी कहिंदे निमण 100 अखर, फिर कहिंदे खवण गुण, ते जे बा मनिया मंत ए तै पहने वेस कर, ए तै पहने वेस कर जा बसिया भी Yeah.
सिगार बनाए तू कहिंदे सिगार इदां दा बना ला मैला कदे ना हो वही एनस लागे पाओ कहिंदे तां सुहागन कहा सकदी है। अखीरली पंक्ति विच गुरु नानक गुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह कहिंदे नानक सुहागन का क्या चिन्ह है कहिंदे निशानी की है सुहागन दी। अगली पंक्ति विच निशानी दसदे है कहिंदे अंदर सच ओदे अंदर सच होवेगा ये सुहागन दी निशानी है। सो सच तो भाव की है कहिंदे परमेश्वर कहिंदे जिहदे अंदर परमेश्वर आ गया अंदर सच ते मुख उजला ओदा जिहदे अंदर परमात्मा दा वासा ओदा नाम वस गया ओदा मुख कहिंदे डरावना नहीं हो सकदा ओदा मुख उजला होवेगा नहीं ते जिन्ना दे अंदर नाम नहीं फरीद जी लिखते फरीदा तिन्ना मुख डरावने जिन्ना नाओ जिन्ना वसारे उन नाओ कहिंदे एथे थाओ नहीं अगे मिलन ना ठाओ एथे भी थां नहीं मिलेगी अगे भी थां नहीं मिलेगी ते जिन्ना दे अंदर परमात्मा आ गया वस गया नाम वस गया फिर की होया कहिंदे भी नानक जिन्नी नाम त्याया गए मसकत काल नानक ते मुख उजले ओ कीर्ति छुट्टी नाल जिन्ना दे अंदर नाम वस गया ओ लोक विच भी ओ परलोक विच भी उन्ना दे मुख उजले हो जाया करदे सोहणे होया करदे आ ते इदां गाया करदे सी जी ओ मुख सोहणे ने जिहड़े जपदे हरि तेरा नाम ओ मुख सोहणे पातशाह कहंदे नानक सुहागनी का क्या सुहागन का क्या चिन्ह है। अगला जवाब दिंदे ने कहंदे अंदर सच ते मुख उजला खसमै माहे समाए जिदे अंदर सच है कहंदे ओदा मुख उजला होवेगा ओ खसम दे नाल समा जाया भाव जुड़ जाया करदी है। तो पातशाह ने सानू हुक्म दिता है जे संसार विच आया ते सुहागनी वाला बाणा पाया ही भाव धर्मिया वाला बाणा पाया ही सुहागनी दे बाणे तो भाव है धर्मिया वाला बाणा पाया ही ओ फिर सुहागन बन भी जा फिर धर्मी बन भी जा ए ना हो जावे बाणा सुहागना वाला होवे ते कर्म दुहागना वाले होन ते कहंदे भी तू शोभा नहीं पाएंगी संसार दे विच पूछत सुहागन कर्म है दुहागन के कहंदे रिदा ते पचार कत सेजा बुलाई है ओ कदी पति परमेश्वर दी खुशी नहीं ले सकदी। सो बीबी परमजीत कौर जी एक सुहागना वाला जीवन बतीत करके गए ने एक चंगे गुरसिख जिन्हां ने अपना सारा जीवन गुरु हुक्मां अनुसार बतीत कीता नाम जपदिया बाणी पढ़दिया साध संगत विच आके सेवा सिमरन करदिया बतीत कीता सुहागना वाला जीवन बतीत करके गए ने। सो इतनिया कु अर्जा करदा होया इतने कु मैं शरदा दे सुमन भेट करदा होया शब्दां नू भेट करदा होया इत्थे खिमा मंगदा है गज के आखिए धन सतगुरु जगजीत सिंह सच्चे पातशाह सत श्री
कला समरथ
प्रभु नानक दे कर कथे फरीदा उमर सुखावड़ी उमर फरीदा उमर सुहावनी संग सुवननी देह विरले के पायन विरले के पायन जिना प्यारे ने विरले के पायन जिना जिना प्यारे देख
जग जाई क्या मांगो किछ क्या मांगो किछ किछे न रहाई देखने चलो जग जाई क्या मांगो किछ क्या मांगो किछ खबर ना पाई क्या मांगो किछ क्या मांगो किछ फिर ना रहाई क्या मांगो किछ देखते एक लाख पूते एक लाख पूते सवाल एक लाख पूते सवाल लाख उतरा नाई क्या खेद नाई देख चलो जग
जाई देखत ने चलो जग में जाई क्या भागो किछ फिर न रमाई क्या भागो किछ क्या लंका सा कोट लंका सा लंका सा कोट समुद्र से खाई रावण कर खबर ना रावण कर खबर ना पाई क्या मांगो क्या मांगो क्या थेर न रखाई धरती आकाश पताल लिखाए चंद सूर विनाशी बादशाह साख उमराव खान ढाख तेरे जासी रंग तुंग गरीब मस्त रंग तुंगे गरीब मस्त सब लोक सिधासी जी काजी से काजी सेख मसाएगा सबे उठ जासी सबे उठ जासी पीर पे का परियालिए पीर पे का पर जियालिए को फिर न रखासी जी को फिर न रखासी जी क्या मांगा किछे क्या मांगा किछे फिर न रहाई क्या मांगा किछे फिर न रहाई देखत ने मांगा
हां मांगो किछ थिर ना रखाई दे चलियो जग जाई एनी लोहनी देख दिया केती चल गई केती चल गई उपजै निपजै निपज समाई उपजै निपजै निपज समाई नैना का देखत एक जग जाई नैना का देखत एक जग जाई देखत एक लख पूत सवा लख नाती तिन रावण कर दिया नबादी दिया नबादी लंकागढ़ सोने का भया जी मूर्ख रावण चंद सूरज जाके तपत रसोई बसंतर जाके कपड़े धोई बसंतर जाके कपड़े धोई गुरमत रामै नाम बसाई अस्थिर रहै ना कत गूंजाई ना कत गूंजाई गगत कबीर सुना करे ओई गगत कबीर सुना रे गगत कबीर गगत कबीर गगत गगमनी पग गमपसा पग गमपदा मम पनि पगरि मगरि बसा रि गम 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 राम नाम बिन बिन मुकत ना होई कबीर सुना हो रे लोई न
राम नाम बिन मुक्त ना होई ना होई। कहो नानक एक तत बिचारा कहो नानक एक तत बिचारा बिन हर भजन ना की छुटकारा ना की छुटकारा राम नाम बिन राम नाम बिन मुक्त ना होई ये क्या बात क्या मांगा प्रभ अपने गाता जन का प्रभ अपने गाता जन प्रभ अपने गाता प्रभ अपने गाता दाने जो तू कर है स्वामी जो तू कर खराब है स्वामी उषा मसलत परवान मेरे साखबा
ਭਾਗਵਾ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਕਾਨ ਉਹ ਜਲ ਕਾ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਕਾਤਾਂ ਜੀ ਜਲ ਕਾ ਕਰ ਪਾ ਕਰ ਤੇਰਾ ਪਨਵਾਸਾ ਕਰ ਪਾ ਕਰ ਤੇਰਾ ਪਨਵਾਸਾ ਤੂੰ ਜਨ ਕੈ ਸੰਗ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਜਪਾ ਕਰ ਰੰਗ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਨਾਮ ਜਪਾ ਕਰ ਰੰਗ ਜਨ ਕਾ ਪ੍ਰਭ ਜਨ ਕਾ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਕਾਨ ਉਹ ਜਨ ਕਾ ਉਹ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰਵੇ ਕਰਾਵੇ ਸਵਾਮੀ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰਵੇ ਕਰਾਵੇ ਸਵਾਮੀ ਉਹ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰਵੇ ਕਰਾਵੇ ਸਵਾਮੀ ਘਰ ਬਾਹਰ ਤੇਰਾ ਪਰਵਾਸਾ ਘਰ ਬਾਹਰ ਤੇਰਾ ਪਰਵਾਸਾ ਤੇਰਾ ਪਰਵਾਸਾ ਤੂੰ ਜਨ ਕਹਿ ਸੰਗ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਜਪੋ ਨਾਮ ਜਪੋ ਹਰ ਰੰਗ ਨਾਮ ਜਪੋ ਹਰ ਰੰਗ ਜਪੋ ਹਰ ਰੰਗ ਹਾਂ ਜਨ ਕਾ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣੇ ਕਾਤਾਨ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰਕ ਕਰਾਵੇ ਸਵਾਮੀ ਮਸਲਤ ਪਰਵਾਨ ਮਸਲਤ ਪਰਵਾਨ ਆਪੇ ਨੇੜੇ ਦੂਰ ਆਪੇ ਕੀ ਆਪੇ ਮੰਜਮਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪੇ ਵੇਖੇ ਸੁਣੇ ਆਪੇ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਕਰੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਜੋ ਦਿਸ ਭਾਵੇ ਸੰਗ ਮਾਂ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੰਗ ਮਾਂ ਹੁਕਮ ਸੋਈ ਪਰਵਾਨੋ ਸੋਈ
जो तू करे वरना सब तेरा पाना पाना जो तू करे करा जैसी आज्ञा कीनी ठाकुर दिसते मुख नहीं मोरियो सहज आनंद रखियो गृह पीतर उठ गुआहू कौ दूर सेवक की ओरक निभी प्रीत साहिब सेवियो अपना चलते राखियो जीत जैसी आज्ञा की मीठा करे तिसते मुख नगी मोरियो सहज आनंद रखियो ग्रह पीतर उठ पुआ उतारियो आज्ञा मैं भूखे सोई कर सुखा सोग करख नग जानियो नग जानियो जो जो हुक्म जो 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 हुक्म जो जो हुक्म पायो साहिब का सो माथे लै सो माथे ले मानियो जिजु सा मसलत परवाने किन ही किया परवृत पसारा किन ही निवल पुयंगम सादी मोह दीन हरि हरिया राधे तेरा भरोसा प्यारे आन न जानव
जान कौ प्रभ अपने काता जान कौ प्रभ अपने कातान जो तू करह करावे स्वामी सो मसलत परवान ओ पद परमेश्वर पद परमेश्वर गत नारायण पद परमेश्वर गत नारायण धन गोपाल गुण साखी जि चरण शरण नानक दास चरण शरण नानक दास चरण gama badani dani bama gama gama kibaga sadi dasade gama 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 ne gasane bada medega dasagare ni gare nidavadani da padasare gasa sare gama da gare dare gabara gabara re gare gare dagane ni da bagama baga gabani dagare ni da ni da mani da bagare ga sari desa pavane dagare sari sa gamaga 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 re gare re gare re gare re gare gamaga gare gare re gamaga gare gare re dare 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 bhavane dagare dare sada gamaga gamaga dare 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 gamaga mani baga sani sa ga sani sa ga sani sa chadne sadne nanak das chadne साहेबा
का तान। एक ओंकार सतगुर प्रसाद सलोक महला नौवा गुण गोविंद गायो नहीं जनमय कारत कीना कहो नानक हर भज मना जे बिद जल कौ मीना बिखे अनस्यों का हे रचयो निमख न हो हे उदास कहो नानक भज हर मना पर न जम की फास तरना पोयो ही गयो नियो जरा तन जीत कहो नानक भज हर मना औध जात है बीत बिरद पयो सूझै नहीं काल पहुँचो आन कहो नानक नर बावरे क्यों न पजै भगवान
तन दारा संपत सगल जिन अपनी करमान इन मैं कछ संगी नहीं नानक साची जान पत ते उधारन पहरन हर अनाथ के नाथ कहो नानक ते जानिए सदा बस्त तुम साथ तन धन जे तो कौ दियो तास होने हुन कीन कहो नानक नर बाबरे अब क्यों डोलत दीन तन धन संपै सुख दियो अर्जनी के ताम कहो नानक सुन रे मना सिमरत काहे न राम सब सुख दाता राम है दूसर नाहे न कोई कहो नानक सुन रे मना ते सिमरत गत होय जेह सिमरत गत पाईए ते पजरे तै मीत कहो नानक सुन रे मना औद कटत है नीत पाज दत्त को तन रचयो जानो चतर सुजान जे ते उपजो नानका लीन ताहे मैं मान कट कट मैं हर जू बस संतन कहो पुकार कहो नानक ते भज मना पौन दे उतर पार सुख दुख जे पर सह नहीं लोभ मोह अभिमान कहो नानक सुन रे मना सो मूरत भगवान उस्तत निंदया नाही जे कंचन लो समान कहो नानक सुन रे मना मुक्त ताए तै जान हरख सोग जाक नहीं बैरी मीत समान कहो नानक सुन रे मना मुक्त ताए तै जान पै काहू को दीत नह न पै मानत आन कहो नानक सुन रे मना ज्ञानी ताए बखान जे बिखिया सगली तजी लियो पेख बैराग कहो नानक सुन रे मना ते नर माथ पाग जे माया ममता तजी सब ते पयो उदास कहो नानक सुन रे मना ते घट ब्रह्म निवास जे प्राणी हो मैं तजी करता राम पशान कहो नानक बहु मुक्त नर ये मन साची मान पैनासन दुर मत हरन कल मैं हर को नाम निस दिन जो नानक भजै सफल हुए ते काम जेहवा गुण गोबिंद भजौ करण सुनो हरि नाम कहो नानक सुन रे मना परान जम कै ताम जो प्राणी ममता तजै लोभ मोह अहंकार कहो नानक आपन तर और न लेत उदार ज्यो सुपना यार पीखना ऐसे जग को जाने इन मैं कछ साचो नहीं नानक बिन भगवान निस दिन माया कारणे प्राणी डोलत नीत कोटन मैं नानक को नारायण जय जीत जैसे जल ते बुद बुदा उपजै बिन सनीत जग रचना तैसे रची कहो नानक सुन मीत प्राणी कछु न चेतई मद माया कै अंद कहो नानक बिन हर भजन परत ताहे जम फंद
जो सुख को चाहे सदा शरण राम की ले। कहो नानक सुन री मना दुर्लभ मानुख देह। माया कारण तावही मूरख लोग अजान। कहो नानक बिन हर भजन बिरथा जन्म सिरान। जो प्राणी निस दिन भजै रूप राम ते जान। हर जन हर अंतर नहीं नानक साची मान। मन माया मैं फद रहयो बिसरयो गोविंद नाम। कहो नानक बिन हर भजन जीवन कौने काम। प्राणी राम न चेतई मद माया कै अंध। कहो नानक हर भजन बिन परत ताए जम फंद। सुख में बो संगी पए दुख में संग न कोय। कहो नानक हर भज मना अंत सहाई होय। जन्म जन्म पर मत फेरयो मिट्यो न जम को त्रास। कहो नानक हर भज मना निरपै पावह बास। जतन बहुत मैं कर रहयो मिट्यो न मन को मान। दुर्मत स्यो नानक पदयो राख लियो भगवान। बाल जुआनी अर बिरद फन तीन अवस्था जान। कहो नानक हर भजन बिना बिरथा सब ही मान। करनो हु तो सोना कियो पर लोभ कै फंद। नानक समयो राम गयो अब क्यों रोवत अंद। मन माया मैं राम रहयो निकसत नाहि नमीत। नानक मूरत चित रजयो छाड़त नाहि न पीत। नर चाहत कछ और की और पई कित बतर ओठ गौर। नानक फांसी गल परी जतन बहुत सुख के किए दुख को कियो न कोय। कहो नानक सुन री मना हर पाव सो होय। जगत पिखारी फिरत है सबको दाता राम। कहो नानक मन सिमरत है पूरन होवे काम। झूठे मान कहा कर जग सुपने ज्यो जान। इन मैं कछ तेरो नहीं नानक कहो बखान। गर्व करत है देखो बिन सचिन में बीत। जे प्राणी हर जस कहो नानक ते जग जीत। जे कट सिमरन राम को सो नर मुक्ता जान। ते नर हर अंतर नहीं नानक साची मान। एक भगति भगवान जे प्राणी कहनाए मन। जैसे सूकर स्वान नानक मानो ताए तन। स्वामी को ग्रह जो सदा स्वान तजत नहीं नित। नानक के बिद हर भजो एक मन हो एक चित। तीर्थ बरत अर दान कर मन में तर गुमान। नानक ने फल जात ते जो कुंचर इशनान। सिर कंप्यो पग डग मगे नैन जोत ते हीन। कहो नानक ये बिद पई तौ न हर रसलीन। निज कर देखो जगत में को काहू को नाहे। नानक थिर हरि भगत है तेरा को मन माहे। जग रचना सब झूठ है जान ले रे मीत। कह नानक थिर ना रह जो बालू की पीत।
राम गयो रावण गयो जाकब परवार कहो नानक तेर कछ नहीं सुपने जो संसार चिंता ताकी कीजिए जो अनहोनी होए यो मार्ग संसार को नानक थिर नहीं कोए जो उपजो सो बिनस है पर आज कह काल नानक हर गुण गायले छाड़ सगल जंजाल दोहरा बाल छुट क्यों बंधन परे कछु न होते उपाय कहो नानक अब ऊट हर गज जो हो सहाय बाल हो आ बंधन छुटे सब कुछ होते उपाय नानक सब कुछ तुमरा हाथ में तुम ही होत सहाय संग सका सब तज गए को नन बेओ साथ कहो नानक ये विपत में टेक एक रघुनाथ नाम रहो साधु रहो रहो गुर गोबिंद कहो नानक ये जगत में किन जपयो गुर मंत राम नाम उर मैं गयो जाके सम नहीं कोई जे सिमरत संकट मिटे दर्स तुहारो हो मुंदावणी महला पंजवा थाल बेच तिन वस्तु पइयो सत संतोख विचारो अमृत नाम ठाकुर का पइयो जिसका सबसे आधार जे को खावे जे को पुंचे तिसका होए उधारो ए वस्त तजी न जाए नित नित रख उर तारो तम संसार चरण लग तरिए सब नानक ब्रह्म पसारो सलोक महला पंजवा तेरा कीता जातो नाही मैनो जोग की तोई मैं निर्गुण यारे को गुण नाही आपे तरस पयोई तरस पया मेरा मत होई सतगुर सज्जन मिलिया नानक नाम मिले ता जीवा तन मन थीवे हरिया एक ओंकार सतगुर प्रसाद राग माला राग एक संग पंच बरंगन संग अलाप है आठो नंदन प्रथम राग पैरो वह करही पंच रागनी संग उचरही प्रथम पैर भी बिलावली पुन्या के गावे मंगली पुन्या सले की पई बारी ए पैरों की पांचो नारी पंच महारक दिशाक सुनावे बंगाल मद माधव गावे ललत बिलावल गावही अपनी अपनी पाते अष्टपुत्र भैरव के गावे गायन पात्र दुतिया माल कौशक आलाप है संग रागनी पांचो ताप गोंड करी अर देव गंधारी गंधारी से हुती उचारी तनासरी ए पांचो गाई माल राग कौशक संग लाई मारू मस्त अंग में बारा प्रबल चंड कौशक उभारा खौ खटियो पौरा नद गाय अष्ट माल कौशक संग लाई पुनियायो हिंडोल पंच नार संग अष्ट सुत उठे तान कलोल गायन तार मिलावही तेलंगी देव करी आई बसंती संदूर सुहाई सरस हिरिले पार जा संग लाए पांचो वार जा सुरमानंद पास कर आए चंद्र बिंब मंगलल सुहाए सरस बाण्यो आए बिनोदा गावे सरस बसंत कमोदा अष्ट पुत्र मैं कहे सवारी पुन्याई दीप की बारी
कचेली पट मंजरी टोडी कई कलापे कामो दियो गुजरी संग दीप के थापे कालंका कुंतल ओ रामा कमल कुसम चंपक के नामा गौरा हो कनरा कल्याणा अष्ट पुत्र दीपक के जाना सब मिल श्री राघव गाव पांचो संग बरंगन लाव बैरारी करनाटी तरी गबरी गाव आसावरी ते पाछे सिंधवी आलापी श्री राग स्यो पांचो थापी सालू सारग सागरा और गोंड गंभीर अष्ट पुत्र सरी राग के गुंड कुंभ हमीर अष्टम मेघ राग वैगाव पांचो संग बरंगन लाव सोरठ गोंड मलारी तुनी पुन गाव आसा गुण गुणी उचे सुर सोहो पुन कीनी मेघ राग सो पांचो चीनी बैरा धर गज धर के दारा जबली तर नट ओ जल तारा पुन गाव शंकर ओ श्याम मेघ राग पुत्रन के नाम खष्ट राग उन गाए संग राग नीति सब पुत्र रागन के अठारह दस बीस राम कली सत एक ओंकार सतगुर प्रसाद जगदाता सोय भगत वसल ते हो लोए जीओ गुर शब्द समावे अवर ना जाने कोए जीओ अवर ना जाने शब्द गुर का एक नाम ते आवे प्रसाद नानक गुरु अंगद परम पदवी पावहे आया हकारा चलण वारा हर राम नाम समाया जग अमर अटालिया तोल ठाकुर भगत ते हर पाया हर पाणा गुर पाया गुर जावे हर प्रभ पास जीओ सतगुर करे हर पै बेनती मेरी पैज रखो अरदास जीओ पैज रखो हर जन है केरी हर देहो नाम निरंजनो अंत चलदियां होए बेली जमदूत कालन खंजनो सतगुरु की बेनती पाई हर प्रभ सुनी अरदास जीओ हर तार कृपा सतगुर मिलाया तन तन कहे सवास जीओ मेरे सिख सुनो पुत पाइयो मेरा हर पाणा आओ मैं पास जीओ हर पाणा गुर पाया मेरा हर प्रभ करे सवास जीओ भगत सतगुर पुरख सोई जिस हर प्रभ पाणा पावे आनंद अनहद वजे वाजे हर आप गल मिलावे तुसी पुत भाई परिवार मेरा मन वेखो कर निरजास जीओ तुर लिखिया परवाना फिरै नाही गुर जाए हर प्रभ पास जीओ सतगुर पाणे अपने बह परिवार सदाया मत मैं पिछे कोई रोवसी सो मैं मूल ना पाया मित पैजै मित बिगसै जिस मित की पैज पावे तुसी विचारे देखो पुत पाई हर सतगुरु पहनावे सतगुरु प्रतख होदा मैं राज आप टिकाया सब सिख बंद पुत पाई रामदास पैरी पाया अंते सतगुर बोलिया मैं पिछे कीर्तन करहो निर्वाण जीओ केसो गोपाल पंडित सद्यो हर हर कथा पढ़े पुराण जीओ
हर कथा पढ़िए हर नाम सुनिए बेवान हर रंग गुर पावे पिंड पत्तल क्रिया दीवा फुल हर सर पावे हर पाया सतगुर बोलिया हर मिलिया पुरख सुजान जी रामदास सोडी तिलक दिया गुरु शब्द सच निशान जी सतगुर पुरख जे बोलिया गुरु सिखा मन लई रजाए जी मोहरी पुत सनमुख होया रामदास पैरी पाए जी सब पवै पैरी सतगुरु केरी जिथै गुरु आप रखिया कोई गर्व खीली निवै नाहीं फिर सतगुरु आण निवाया हर गुर है पाणा दी वड़ियाई तुर लिखिया लेख जाए जी कह सुंदर सुनो संतो सब जगत पैरी पाए जी को ओंकार वाहिगुरु जी की फतेह श्री भगवती जी सहाय पातशाही बारहवीं प्रथम भगवती सिमर कै गुरु नानक लई ते आए फिर अंगद गुरते अमरदास रामदास हुई सहाय अर्जन हर गोबिंद नो सिमराओ श्री हर राय श्री हर कृष्ण ते आईया जिस डिठे साहब दुख जाए तेग बहादुर सिमरिया घर नौ निधे आवै ताय दसम पातशाह साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी सब थाई होए सहाय श्री सतगुरु बालक सिंह सिमरिया धर्म का मार्ग दिया बताए अकाल पुरख अंतरयामी श्री सतगुरु राम सिंह सच्चे पातशाह जम तो लिया छड़ाए जोत का जामा श्री सतगुरु हरी सिंह सिमरिया टुटी लई मिलाए अटल प्रतापी श्री सतगुरु प्रताप सिंह सिमरिया सोच सोध नाम बाणी का प्रवाह दिता चलाए सर्वकला समर्थ श्री सतगुरु जगजीत सिंह जी सिमरिया जन्म मरण दुख जाए सतगुरु जी सब थाई होवो सहाय गुरु जी के चार साहबजादे पंज प्यारे चाली मुक्ते अस्सी शहीद बेअंत शहीदां दी कमाई वल ध्यान धरके आप जी का पवित्र नाम चेता आवे सतगुरु जी पातशाह असी सदा ही भुलण हार जीव हाँ आप सदा बख्शिंद पिता हो दरों करो सिखी सिदक बख्श बेमुख हो के न मरिए पातशाह धरती ते तरों वरताओ कुल सृष्टि आप जी का नाम जपे कोई दुखिया रही ही ना सतगुरु जी गऊ ते गरीब दे कष्ट नूं दूर करो महामलीश का नाश करो अपने संत खालसे का प्रकाश करो प्रार्थना आप जी के चरणों में गरीब नवाज साडा धर्म बनिया रहे दीना बंधु गरीब नवाज सतगुरु राम सिंह सच्चे पातशाह आप जी के पावन पवित्र चरणों में समूसा संगत की अरदास है आप जी के दर घर के सिख सेवक बीबी परमजीत कौर जी आप ही दिती आयुन भोग के सासार मात लोग तो चलाना कर गए ने सच्चे पातशाह उन्होंने अपने चरणों में निवास बख्शो पिछे परिवार को भाणा मनण का बल बख्शो उन्हां दे निवित पावन पवित्र गुरबाणी श्री आदि ग्रंथ साहिब दे इक पहाड़ दा भोग पाया गया दीवान सज्जन ने कथा कीर्तन होया आप जी दा हर जस होया कृपा करके तुक खरवाद दा घाटा बख्श लो पढ़ी सुनी गुरबाणी अपने दर ते प्रवान करो आई साध संगत दी हाजरी दर प्रवान करो गरीब नवाज सतगुरु राम सिंह सच्चे पातशाह आप जी दियां बख्शिश कीतियां दातां विचों अमृतमई कड़ा प्रसाद की देग हाजर है आप जी को भोग लगे सी प्रसाद आप जी की संगत को मिले भंडार अतुट हो के वरते जो छके आप जी का नाम जपे ना विसरो ना विसारो रख लो बख्श लो दियो दीदार श्री सतगुरु राम सिंह नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला जो बोले सो सुही महला पंजवा जाके दर्श पाप कोट उतारे पेट संग ये पवजल तारे ओए साजन ओए मीत प्यारे जो हमको हर नाम चितारे रहाओ जाके शब्द सुनत सुख सारे जाकी टहल जमदूत बेदारे जाकी तीर किस मने सुधारे
जाकै सिमरन मुख उजलारे प्रभ के सेवक प्रभ आप सवारे सरन नानक तिन सद बलिहारे। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਾਮਧਾਰੀ ਧਰਮਸ਼ਾਲਾ ਵਿਖੇ ਹੋਏਗਾ। 4 to 6 PM ਤੱਕ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਗੁਰਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਸਣ ਕੇ ਸੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ 'ਚ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰੇ ਜੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਲੰਗਰ ਆਪ ਜੀ ਸਾਰੇ